यूट्यूब चैनल से जुड़े प्रिय विद्यार्थियों, पालकगण एवं सम्मानित शिक्षकगण, सुप्रभात। विद्यार्थियों, गलघोटू, काली खांसी और टिटनस की जो बीमारी है वह बीमारी जानलेवा भी हो जाती है यदि उसका समय पर इलाज नहीं किया हो। और 5 वर्ष, 10 वर्ष तथा 16 वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों में इस बीमारी को लगने की संभावना अधिक रहती है और इसके लिए हमको डीपीटी टीडी का टीका जरूर लगवा लेना चाहिए। आइए कुछ स्लोगन के माध्यम से हम अवेयर होते हैं। एक स्लोगन लिखा है, गलघोटू बीमारी से रहना है दूर, डीपीटी का टीका लगवाएं जरूर। बच्चों को दे जीवन, करवाएं डीपीटी का वैक्सीनेशन। 16 से 31 अगस्त तक महाअभियान चलने वाला है, जिसमें हर बच्चे को जिसकी उम्र 5 वर्ष, 10 वर्ष और 16 वर्ष है, वैक्सीनेशन डीपीटी का करवाना है। अब सबको लेना है संकल्प, रोग से बचने के लिए डिप्थीरिया वैक्सीनेशन ही है विकल्प। अब क्या करना है सोच विचार, 16 से 31 अगस्त में रहना है तैयार। स्कूल स्कूल होगी वैक्सीनेशन की दरकार। स्कूल स्कूल चलेगा अभियान, डिप्थीरिया वैक्सीनेशन का कार्य महान। स्कूल स्कूल चली है यह बात, जीवन अब होगा वैक्सीनेशन के साथ। तो आइए विद्यार्थियों, हम लोग कृत संकल्प हो जाएं। अगस्त माह में डिप्थीरिया अर्थात डीपीटी और टीडी का टीकाकरण होने वाला है, उसको हम लगवाएंगे और सुरक्षित जीवन पाएंगे। जय हिंद।